আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা রাসূলিহিল আমিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহুম বি ইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন আম্মা বা'দ। ক্বাল আল্লাহু আযজা ওয়া জাল ফি কালামিহিল মাজীদ, আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, খুযিল আফওয়া ওয়া আমুর বিল উরফ وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم। معزز السامعين مصليان كرام, میرے لیے بھی بڑی خوشی اور مسرت کا مقام ہے کہ آپ تمام کے بیچ کچھ دیر گفتگو کرنے کا اللہ رب العالمین نے یہ بہترین موقع دیا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو ان خوش نصیب لوگوں میں سے بنائے جن کے بارے میں فرمایا, الذین استمعون القول فیتبعون احسنہ, وہ لوگ جو باتوں کو غور سے سنتے ہیں اور ان میں جو اچھی باتیں ہیں اسے لے لیتے ہیں۔ آیت کریمہ جو میں نے پڑھی ہے یہ سورہ اعراف کی آیت ہے۔ اس میں اللہ رب العالمین نے لوگوں کے ساتھ کیسے معاملہ کرنا ہے اس کا ایک بہترین طریقہ ہمیں سکھایا ہے۔ ہمارے معاملات اور ہمارے اخلاق لوگوں کے ساتھ کیسے ہوں اور زندگی ہماری اچھی اور بہتر ہو سکے, اس کے لیے چند اہم اصول کا ان آیات میں ذکر ہے۔ فرمایا اللہ رب العالمین نے, خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین, معافی کا معاملہ کریں, اچھی اور بھلی بات کا حکم دیں اور جاہلوں سے منہ موڑ لیں۔ اور اگر شیطان کی طرف سے آپ کو کچوکا لگے تو اللہ رب العالمین سے اپنے لیے پناہ طلب کر لیں, بلا شبہ وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ آیت کریمہ میں اچھے اخلاق کے اصولوں میں سے پہلا اصل جو ذکر کیا گیا ہے وہ ہے معافی کا اصل, کہ انسان دوسروں کی طرف سے جو معاملات اس تک پہنچیں, دوسرا شخص اس سے لین دین کا معاملہ کرے, اخلاق و کردار سے متعلق کوئی معاملہ ہو, دوسروں کی طرف سے کوئی چیز اگر آئے تو اس میں معافی کے پہلو کو ہمیشہ نگاہ میں رکھیں۔ یعنی ہمارا مزاج جب لوگوں کی طرف سے آئے ہوئے معاملات سے متعلق ہو تو معافی کا مزاج ہونا چاہیے, یعنی وہ جیسے بھی معاملات ہمارے سامنے کر رہے ہوں, ہمارے ساتھ کر رہے ہوں, ہم اگر اچھے ہیں, بہتر ہیں, معیاری ہیں, اسے بھی لے لیں, اور اگر معیاری نہیں ہیں, کچھ کمتر ہیں یا کمتر کے علاوہ ہیں تو اسے بھی لے لیں, اسے بھی لے لیں۔ کہاں لے لیں؟ معافی کے پہلو پر لے لیں, اس پر اپنے آپ کو ڈسٹرب نہ کریں, معاف کر دیں, درگزر کر دیں۔ لینے میں بہت زیادہ ہماری طرف سے دلچسپی کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کی طرف سے ہمیں انتظار رہے کہ وہ اچھے اخلاق کا معاملہ ہمارے ساتھ کریں گے, ہمیں یہ انتظار رہے کہ وہ ہمارا احترام کریں گے,
हमें ये इंतज़ार रहे कि वो हमारे साथ इज़्ज़त अफज़ाई का मामला करेंगे, और अगर ऐसा कुछ ना हो तो हम बुरा मान जाएं, अनबन की कैफियत हमारे और उनके दरमियान हो जाए, हमारी तरफ से अच्छे अखलाक का मुजाहरा होता है, हम वक्तन फवक्तन उनकी खबरगीरी भी करते रहते हैं, उनके घर जाते रहते हैं, उनके हालात लेते रहते हैं, अच्छे और बेहतर सलूक का मामला करते हैं, लेकिन उनकी बारी जब आती है तो उसके अपोज़िट हो जाते हैं, वो हमारे साथ उस तरह के अच्छे बर्ताव नहीं कर पाते, अच्छे अखलाक उनके ज़रिए से हम तक नहीं पहुँचते। क्या करें, रब करीम ने हमें सिखाया लेने के मामले में अगर लेना है तो मुआफ़ी के पहलू को आप लें, उस पर अपने आप को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब मत करें, यानी मुआफ़ कर दें, जहन के ऊपर बेजा दबाव अपने जहन पर मत डालें। देने का मामला हो तो आप अच्छा अच्छा दें, लेने का मामला हो तो आप अच्छे की उम्मीद ना रखें, आप लोगों से बहुत ज़्यादा इस तरह की उम्मीदों के साथ मत जिए। अगर ये सिस्टम मुसलमानों के बीच आ जाए, वो उसे इख्तियार कर लें, यकीनन इनकी ज़िंदगी के बहुत ढेर सारे हिस्से जो बोझ बन कर के जहनों पर सवार रहते हैं, और बहुत सारे झगड़े और बहुत सारे इख्तिलाफात, वो अज़ ख़ुद एक एक करके ख़त्म हो जाएं। क्या झगड़ा है? झगड़ा ये है कि कैसे रिश्तेदारी हमारे हैं कि सिर्फ हम ही को उनकी ज़्यारत करनी है, इनके पास वक्त नहीं है। ये हमारे कैसे रिश्तेदार हैं कि खर खैरियत लेने के लिए हमें ही आगे जाना है, उनको हमारी तरफ आने की ज़रूरत नहीं है। एक बार, दो बार, तीन बार, कितनी बार, हमेशा सिर्फ हम ही। और दूर के रिश्तेदार बाद में, घर के अंदर रहने वाले अफराद पहले, बाप का बेटे के साथ, बीवी का शौहर के साथ, और आपस के भाई भाई का, बहनों का, और बहुत सारे करीबी रिश्तेदारों का मामला यहाँ आकर बिगड़ता है कि वो हमारा, बावजूद इसके कि हम उनसे उम्र में बड़े हैं, हर एतबार से हम लायक़ तकरीम हैं, फिर भी हमारी इज़्ज़त और हमारा एहतराम इनके दिलों में नहीं है। ये हमें जब भी याद करते हैं, हमारे साथ जब भी मामला करते हैं, इनका मामला उलट होता है। इस तरह की सोच इंसान को परेशान करती है, और फिर वो अपने अच्छे उसूलों पर कायम नहीं रह पाते, कट आउट हो जाते, उनके साथ इनका मामला लाताल्लुकी का होने लगता है, दूरी का होने लगता है। रब्बे करीम ने हमें सिखाया कि आप ये सब माफ़ कर दें, मत ध्यान दें, इन सब चीज़ों को अपने जहनों दिमाग में मत रखें। ये वो चीज़ें हैं जो जहन को बोझल बनाने वाली चीज़ें हैं। अपने आप को आप हल्का करें। अगर अपने आप को खुश रखना चाहते हैं, सुकून वाली ज़िंदगी चाहते हैं, तो अपने बोझ को हल्का करने की कोशिश करें। और ये बोझ कब हल्का होगा? जब लेने वाला मिजाज हमारा कम और देने वाला मिजाज हमारा बढ़ेगा। हम इज़्ज़त देंगे, हम एहतराम करेंगे, हम माल और दौलत उनके ऊपर खर्च करेंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकुन्नार वलो बिशिक्क तमरा। अगर जहन्नम से बचना चाहते हैं तो आप खर्च करें, अगर एक खजूर है तो आधा तोड़ करके खुद खा लें और आधा दूसरे के ऊपर खर्च कर दें। देने का मिजाज, देने का मिजाज पैदा करें, घर के हर हर फर्द के अंदर ये मिजाज बनाएं। लेने वाला मिजाज
आज दुनिया के तकरीबन अक्सरियत के ऊपर गालिब है, कुर्सी, माल, शोहरत, इज्जत, अदब, एहतराम, हर चीज़ लेने ही के लिए दुनिया दौड़ रही है। लेना है, अपने लिए हासिल करना है, कोशिश करना है, मेहनत करना है, क्या लेना लेना लेना, लेने ही के लिए आजकल सारे मुआमलात हमारे दरमियान कुछ ऐसी कैफियत इख्तियार कर चुके हैं कि इंसान अपनों को खो चुका है। अगर रब्बे करीम का दिया हुआ ये असल हम निगाहों में रखें तो हमारे अपने तो अपने ही रहेंगे, पराए भी अपने हो जाएंगे। ये तरीक़ा ही इसीलिए सिखाया गया है। और देखिए, इंसान दिल से माफ़ कब करता है? तब माफ़ करता है जब वो ये समझता है कि मुआफ़ी में हमारे लिए भलाई है, मुआफ़ी करने का फ़ायदा सामने वाले को कम, माफ़ करने वाले को ज़्यादा है। क्योंकि एक बोझ है, टेंशन का बोझ, गम का बोझ, दुख का बोझ, ये बोझ है जो सर पर इंसान उठाए उठाए परेशान रहता। अगर इस बोझ को आप हल्का कर दें, यानी डिलीट कर दें, माफ़ कर दें, बाकी न रखें, तो बोझ हमारा हल्का होगा, दूसरे का नहीं, हमारा बोझ हल्का होगा। और फिर हम दुनिया में जिस मकसद के लिए आए हैं, उस मकसद के लिए हल्के हो करके दौड़ लगाने वालों के साथ हम भी शामिल हो जाएंगे। जिस काम के लिए अल्लाह ने हमें दुनिया में भेजा है, उस काम पे हम पूरे तौर पर डट सकेंगे, उसके लिए कायम हो सकेंगे। बोझ के साथ हम दौड़ भी नहीं सकते, ज़्यादा देर खड़े भी नहीं हो सकते। जितने ही ज़्यादा हम गम का बोझ इंसान अपने ऊपर लेकर चल रहा है, उतने ही ज़्यादा अपने आप को थकाने वाला और बहुत जल्द अपने मकसद से हटाने वाला साबित होता है। मुआफ़ी पर हम कायम कैसे रहें, उसका सिस्टम और तरीक़ा क्या होना चाहिए? दो चीज़ों से परहेज़ करें। नंबर एक, रिविज़िट मत करें। ज़हन के ऊपर झटका अगर आए किसी चीज़ का, किसी करीबी, किसी रिश्तेदार, किसी जान पहचान वाले की तरफ से किसी बदसुलूकी पर, तो आप उसे बार बार अपनी सोच में, अपने ज़हन में लाएं नहीं। आए तो उसको वापस कर दें। ज़हन को बिल्कुल उसके लिए तैयार मत करें, इजाज़त ही मत दें, रिविज़िट की इजाज़त ना दें। अगर सोच हमारी अच्छी रही तो हमारा अमल भी अच्छा रहेगा। नंबर दो, ज़ुबान पे उसका तज़किरा ना लाएं, क्योंकि ज़ुबान पे तज़किरा लाने से वो चीज़ मज़बूत हो जाती है। जो हम भूलने वाले होते हैं, उसका तज़किरा उस चीज़ की तजदीद कर देता है, महफूज खाने में पहुंचा देता है, और हमेशा आदमी उलझनों ही का शिकार रहता है। हम जो ये कहते हैं कि साथियों से कह लेने से दिल का बोझ हल्का होता है, गलत है। तजदीद हो जाती है, ज़ख़म नया हो जाता है, और हम फितरी तौर पर आपदीदा हो जाते हैं। तो इन दोनों चीज़ों से अगर हम अपने आप को बचाएंगे, माफ़ी के उसूलों पर मज़बूती से कायम हो सकेंगे। दूसरा जो मामला हमें करना है जिससे हमारी ज़िंदगी बेहतर हो सकती है, वह अमर बिलउर्फ। हम क्या कर सकते हैं? ये तो लोगों के मामलात थे हमारे साथ कि हमें वहाँ नरमी से काम लेना था, उस पर हमें फोकस नहीं करनी थी क्योंकि वो लेने का मसला था। अब देने का मसला आया है। शरीयत जिन जिन चीज़ों को अच्छा बताती है उन पर फोकस करें। वह अमर बिलउर्फ, जो अच्छी चीज़ें हैं शरीयत की निगाह में, उन सारी चीज़ों को लोगों के दरमियान फैलाएं, उसे आम करें। ये अच्छी चीज़ें हैं, पसंदीदा चीज़ें हैं, रब की पसंद हैं,
उन पसंदीदा चीज़ों को आप बांटें, खैर की चीज़ें हैं। तो जितनी इन चीज़ों को हम तकसीम कर सकेंगे, बांट सकेंगे, आप अपने दिलों के अंदर उसके बेहतरीन कीमती असरात दिलों के अंदर महसूस करेंगे। लेकिन याद रखिए, ये काम करना जितना हमारे लिए नफ़ा बख्श है, उतना ही इस रास्ते की रुकावटें भी बहुत हैं। आपके रास्ते में तरह तरह की रुकावटें आएंगी। करना क्या है? वअअरिद अनिल जाहिलीन। इन रुकावटों से हमें मुंह मोड़ लेना है, रुकावटों पे ध्यान नहीं देनी है। हमारे रास्ते में वो लोग आएंगे जो ना रब को जानते हैं, ना दीन को जानते हैं, ना आपको जानते हैं, ना आपके अखलाक को जानते हैं। उनके दुनियावी मसलहत के रास्ते में जो भी रोड़ा बनता है, सबको साइड कर देते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों ने क्या कुछ नहीं कहा, जादूगर कहा, शायर कहा, मजनू कहा, हर तरह की तकलीफ़ें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देने के लिए लोगों ने हर तरह की कोशिशें किया। पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला क्या था? रब्बे करीम ने कहा वअअरिद अनिल जाहिलीन, उनके मुँह ना लगें। क्या कभी ऐसा हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पलट करके किसी को कहा कि नहीं, ये जो हमारे ख़िलाफ़ कह रहे हैं ये गलत कह रहे हैं? मंतकम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफ्सिही क़त्त, कभी नहीं आपने बदल लिया। आप अपने मिशन से जुड़े रहे, आप खैर के उन कामों को आम करने की कोशिशें करते रहे। आज क्या करना है हमें? अल्लाह की किताब उठानी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान उठाना है। अपने घर में एक आयत, एक हदीस, आप उसे आम कीजिए, पढ़ाइए मस्जिद के अंदर, लोगों को सिखाइए। ज़्यादा नहीं कर सकते, मुख्तसर कर सकते हैं मुख्तसर कर लें, पर कंटिन्यू करें। हर शख्स की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि उस चीज़ को लेकर के वो लोगों के दरमियान बढ़े, जिसके ज़रिए से लोगों को सआदतें मिलने वाली हैं, लोगों को खुशियाँ मिलने वाली हैं, लोगों को सुकून मिलने वाला है, लोगों की ज़िंदगी बनने वाली है। और ऐसे लोगों की तरफ ध्यान न दें जो रुकावट बन रहे हैं। वअअरिद अनिल जाहिलीन, ये वो रुकावटें हैं जिन्हें हम देख रहे हैं। पर ऐसी भी रुकावटें हमारी ज़िंदगी में आएंगी जो अंदरूनी होंगी, हम जिन्हें देख नहीं सकते। वइम्मा यंज़ग़न्नका मिनश्शैतानि नज़्ग़ुन फ़स्तईद बिल्लाह, अगर शैतान वसवसों के ज़रिए से आपको इन अमल खैर से रोकने का ज़रिया और सबब बन रहा है, आपके अंदर सुस्ती और काहली ला रहा है ताकि आप इन अच्छे कामों से दूर हो जाएं, तो आप याद रखिए, आपके जहन में जो वसवसे आ रहे हैं ये शैतान की तरफ से है। ये जो आप सोच रहे हैं कि हमने अगर ख़र्च कर दिया, हमने इस गरीब की अगर मदद कर दिया, अपने घर का क्या होगा, आपके जहन में जो ये आ रहा है कि अगर हमने अपने चेहरे को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसा चेहरा बना लिया, कल समाज के अंदर लोगों के दरमियान उठना बैठना मुश्किल हो जाएगा, शैतान की तरफ से। ऐसे जो भी वसवसे आपकी ज़िंदगी में आएँ, आप याद रखिए, ये वसवसे अंदरूनी शैतान की तरफ से हैं। आपके अंदर ये हमले हो रहे हैं, आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, आपके अंदर इतनी ताकत नहीं है। रब्बे करीम से आप मदद तलब करें, फस्तईद बिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन से आप जुड़ जाएं, उससे मदद मांगें, उसकी पनाह में चले जाएं। उसकी पनाह में जाने के बाद इनके वसवसे यूं ही धरे के धरे रह जाएंगे और आपका मिशन जारी हो जाएगा। क्या है हमारा मिशन? अल्लाह के कलाम को आम करना और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को आम करना, ये है हम सब का मिशन। इसी को लेकर के आगे बढ़ना है। और ये ज़ाहिरी और बातनी जो रुकावटें आ रही हैं, उससे बचने की ये तदबीर है जो हमें सिखाया गया है। बिलाशुबह अल्लाह रब्बुल आलमीन ही है जो सुनने वाला है, जो अल्लाह से मदद मांगने वाले हैं अपनी ज़ुबान को खोलते हैं, उनकी बातों को भी सुनता है और उनके हालात से पूरे तौर पर वाकिफ़ है। वो अपने बंदों की मदद करता है,
उनकी पुश्त पनाही रब्बे करीम की तरफ से होती है। जहाँ जहाँ भी मुसीबत के लम्हात उनके ऊपर आए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे लोगों का साथ दिया है। लोगों ने कहा कि आगे से समंदर है और पीछे से दुश्मन है, अब हम मार दिए जाएंगे, इन्ना लमुद्रकून, अब हम पकड़ लिए गए। काला कल्ला, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, कल्ला, इन्ना मईया रब्बी सयहदीन, मेरा रब मेरे साथ है, वो हमें सही रास्ते की रहनुमाई करेगा, हम नहीं पकड़ लिए जाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन को हम लेकर के उठे हैं, पैगाम को आम कर रहे हैं, उस मिशन पर चल रहे हैं जो रब्बे करीम का दिया हुआ है, हम ज़ाये नहीं जाएंगे, अल्लाह हमें ज़ाये नहीं करेगा। अगर हम उसके दिए हुए उसूलों को अपना लिए हैं और उसी की रोशनी में ज़िंदगी को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, तो ज़ाये होने वाले हम नहीं, ज़ाये होने वाले वो हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी हिफाजत फरमाई। भाइयों, ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगी को कामयाब ज़िंदगी बनाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जो भी रहनुमाइयाँ मिलती हैं उन पर ध्यान दें, सुन करके ज़हन व दिमाग में बसाएं, ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए उन्हें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़रूर हमारे ज़रिए से लोगों तक खैर को पहुंचाएगा, आम करेगा, लोग उससे इस्तिफादा करेंगे, हम भी खैर व खूबी के साथ जिएंगे और लोग भी उसकी रोशनी में सआदत की ज़िंदगी जी सकेंगे। बहुत सारे बोझ को जो अब तक लोग लेकर के चल रहे थे, अगर इस सिस्टम को लेकर के आप चले तो वो हल्के हो करके आपका साथ इस दौड़ में, जो ज़िंदगी की दौड़ है रब्बे करीम की इबादत और बंदगी के साथ, उसमें वो आपके साथ शरीक हो सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको तौफीक अनायत फरमाए और अच्छे और भले कामों को करने की तौफीक बख्शे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।